पुरानी से पुरानी खांसी, ब्रोंकाइटिस, बलगम वाली खांसी, एक ऐसी खांसी जो बरसों से नहीं जा रही है, सालों से नहीं जा रही है, आपको परेशान किए जा रही है। हो सकता है कि एलर्जी हो, आपकी जो है सांस की नली में एलर्जी हो, उस वजह से भी जो है नहीं जाती। तो इसमें चंद्रामृत रस आप नोट कर लीजिए, यह सभी कंपनियां बनाती हैं इसको, डाबर, वैद्यनाथ, धूत वगैरह सभी बनाती हैं। और इसकी एक गोली गुनगुने पानी से सुबह शाम आप सेवन करें, अपने वजन और उम्र के हिसाब से अपने चिकित्सक की देखरेख में। तो इससे पुरानी से पुरानी खांसी, दमे की समस्या, अस्थमा की समस्या, ब्रोंकाइटिस की समस्या ठीक होने लगती है। नमस्कार।